राम राम भाई सभी ने। तो भाई आज की वीडियो में हमने ट्रैक्टर का साइलेंसर हटाएंगे और फिर इसकी आवाज़ सुनिए कैसे क्या आवाज़ आती है। भाई आप भी काफ़ी कमेंट कर रहे थे भाई ट्रैक्टर का साइलेंसर हटाओ और इसकी आवाज़ सुनाओ कैसे क्या आवाज़ आती है, कितनी लाउड आती है, कम आएगी। तो भाई ये करेंगे आज की वीडियो में, इसका साइलेंसर हटाएंगे और आपको आवाज़ सुनाएंगे और इसको चला कर भी देखेंगे कि चलाते टाइम कैसी क्या आवाज़ आती है। तो भाई सबसे पहले इसको साइलेंसर को उठाएंगे यहाँ से। ये देख सकते हो इसकी की नहीं लगती, एलन की लगती है और इसके नाप के मैं एलन की भी ले आया, ये देख सकते हो। इस एलन की मदद से साइलेंसर को उठाएंगे और फिर आप लोगों को भाई लोगों को आवाज़ सुनाएंगे कि कैसी क्या आवाज़ आएगी। देखते हैं कितनी लाउड आएगी या कम आएगी। ये कमेंट करके बताओ अभी आप कि इसकी आवाज़ लाउड आएगी या कम आएगी। तो मैं सबसे पहले इसे हटाता हूँ। ये लो भाई लोगों साइलेंसर हटा दिया, आपके सामने देख सकते हो। और ये साइलेंसर मेरे हाथ में काफ़ी इजीली हट जाता है, बस एक नट बोल्ट ढीला करना पड़ता है ये एलंकी के और फिर आराम से हट जाता है। ये देख सकते हो आपके सामने। तो भाई लोगों अब इसके सलाह मारते हैं और देखते हैं कैसा क्या साउंड आता है आपके सामने। तो ये लो, जय बजरंगबली। भाई बहुत ज़्यादा लाउड साउंड आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा। ये भाई बिना आरपीएम के साउंड है, ये देख सकते हो। बिल्कुल भी रेस नहीं दे रखा, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी साउंड है। आपको भी आरपीएम रेस दूंगा देखना। भाई लोग कान पक गए, इतनी ज़्यादा लाउड साउंड आया है भाई, क्योंकि इतने दिन नॉर्मल साउंड नहीं था और अब एकदम से इतना लाउड साउंड आ रहा है तो अजीब सा लग रहा है। भाई ट्रैक्टर को दबा रहा हूँ, देखा भाई। एक साइलेंसर हटाने से जैसे तेज भगाता हूँ, आरपीएम देता हूँ रेस, तो जो भी इसमें से धुआं और गर्म हवा निकलती है मुंह पर आती है डायरेक्ट।
डायरेक्ट उधर से मुँह पर आती है। सबसे ख़राब कारण तो यही है इसका भाई। जैसा ट्रैक्टर तेज़ चलेगा सामने से हवा आएगी, जो भी इसमें गर्म हवा निकलती है सीधे मुँह पर आती है भाई। तो लो भाई लोगों, ये रहा साइलेंसर और साउंड आपने सुन ली, चला कर भी देख लिया, चलते ट्रैक्टर में भी कैसा क्या साउंड आ रहा है। तो भाई आप कमेंट करके बताना कैसा क्या साउंड लगा आपको। भाई मेन तो ये थी, जब ट्रैक्टर तेज़ चलता था और जिसमें इसमें से गर्म हवा निकलती थी वो डायरेक्ट मुंह पर आती थी, और भाई ये बहुत ज़्यादा लाउड आवाज़ करता है। तो भाई कमेंट करके बताना कि भाई साउंड कैसा था, ठीक है या बेकार था, कैसा था। मुझे तो ठीक ठाक लगा। हेलो भाई लोगों, साइलेंसर लग चुका है, इसकी नॉर्मल आवाज़ भी सुनाता हूँ अब आपको।